आज की कहानी 3 साल पहले आंध्र प्रदेश में घटी घटना पर आधारित है। मिस्टर अय्यर जिस घर में रहते थे वहां 3 कमरे थे। एक में उनका बेटा और बहू रहते, एक में वो, और एक कमरा मिसेस संगीता अय्यर की मौत के बाद हमेशा के लिए बंद कर दिया गया था। आज 21 साल के बाद जरूरत के कारण इस कमरे को खोला गया था। आप सोच रहे होंगे कि 21 साल तक यह कमरा बंद क्यों था। दरअसल 21 साल पहले 16 जुलाई की शाम इसी कमरे में मिसेस अय्यर की मौत हुई थी। मृत्यु के समय मिसेस अय्यर ने एक आखिरी लाइन कही थी जो मिस्टर अय्यर के कानों में हमेशा गूंजती रहती थी, और वो थी, मैं जा तो रही हूं पर वापस जरूर आऊंगी, जरूर आऊंगी। उस बात को 21 साल हो गए थे और इन 21 सालों में ऐसा कुछ भी नहीं घटा जो मिस्टर अय्यर को इस दरवाजे को खोलने से पहले हिचकिचाता। इसलिए आज मिस्टर अय्यर ने इस कमरे का दरवाजा फाइनली खोल दिया। कमरे में सब वैसे का वैसे ही पड़ा था। धूल की मोटी परत फर्श पर जम चुकी थी, मकड़ी के जाल दीवारों पर भरे पड़े थे, और वो बिस्तर जिस पर लेटे लेटे मिसेस अय्यर की मौत हुई थी वो भी वैसे का वैसे ही पड़ा था। तकिया एक तरफ से इस तरह दबा पड़ा था मानो जैसे कोई अभी भी वहां लेटा हुआ हो। टेबल पर दीमक इस कदर लगे हुए थे कि उस पर हाथ रखते के साथ ही पूरी टेबल धूल में बदल गई। कमरे की पूरी साफ सफाई करवाने के बाद मिस्टर अय्यर अपना मुंह और हाथ धोने ऊपर के फ्लोर पर गए। अपना चेहरा धोकर जैसे ही झुके हुए मिस्टर अय्यर खड़े हुए, उन्होंने आईने में अपने ठीक पीछे उनकी बीवी के चेहरे को देखा। इससे पहले कि मिस्टर अय्यर पलटते कि किसी ने उनकी गर्दन पीछे से पकड़ी और वॉश बेसिन पर जोर से दे मारा। वो भी 1 नहीं, 2 नहीं, पूरे 3 बार। शाम को जब मिस्टर अय्यर का बेटा और बहू घर वापस आए तो अपने पिताजी को वॉश बेसिन के पास खून से लथपथ पाया और उन्हें तुरंत हॉस्पिटल में एडमिट कराया। मिस्टर अय्यर की जब आंख खुली तो वहां चारों तरफ अंधेरा था। बस दूर एक रोशनी दिखाई दे रही थी। जैसे जैसे अंधेरा उनकी आंखों के सामने से हटा, उन्होंने देखा कि अगल बगल में कई लाशें पड़ी है। ये इस हॉस्पिटल का मॉर्ग था। मिस्टर अय्यर की नजर बाकी की लाशों के पैर के अंगूठे की तरह अपने पैर के अंगूठे पर गई तो पाया कि उनके अंगूठे से भी एक टैग लगा है, पर उसमें डेट आने वाले कल की थी। एक पल के लिए मिस्टर अय्यर सोच में डूब गए कि कहीं उनकी मौत तो नहीं हो गई। इसी कश्मकश में वो बाहर की ओर दौड़े तो निकलते के साथ ही सोफे पर मिसेस अय्यर को बैठा पाया। मिस्टर अय्यर वापस अंदर की ओर भागे और अंदर स्ट्रेचर पर बैठी अपनी बीवी को देख मिस्टर अय्यर वहीं बेहोश हो गए। इस बार जब उन्हें होश आया तो सामने था उनका बेटा और बहू, जो उनसे पूछ रहे थे कि वो आईसीयू वार्ड छोड़कर जनरल वार्ड में क्या कर रहे थे। मिस्टर अय्यर ने कहा कि मैं जनरल वार्ड में गया ही नहीं, मेरी आंख खुली तो मैं मुर्दा घर में था, और फिर वहीं बेहोश हो गया। कोई भी मिस्टर अय्यर की बातें मानने को तैयार नहीं था, क्योंकि सबने उनको बेहोशी की हालत में जनरल वार्ड में देखा था। कुछ दिन हॉस्पिटल में बिताने के बाद
मिस्टर अय्यर वापस अपने घर पहुंचे। देर रात मिस्टर अय्यर जब पलंग पर सोते वक्त करवट बदलना चाहते थे तो वो ऐसा नहीं कर पा रहे थे, क्योंकि किसी ने उनके पीछे से उनकी कमर बहुत जोर से पकड़ रखी थी। गर्म सांसों को वो अपने कंधे पर महसूस कर पा रहे थे। हिम्मत जुटाकर जब वो जरा सा पलटे तो अपनी बीवी का हंसता चेहरा देख जोर से चीख पड़े। उनकी चीख सुन बेटा और बहू दौड़े दौड़े कमरे में आए तो मिस्टर अय्यर वहां नहीं थे और उनके चीखने की आवाज इस बार घर के गार्डन से आ रही थी। मिस्टर अय्यर के बेटे ने किसी तरह उनको संभाला और वापस घर के अंदर ले गए। मिस्टर अय्यर ने कहा कि वो अपने कमरे में नहीं सोना चाहते, उन्हें वहां डर लग रहा है, इसलिए वो घर के डाइनिंग हॉल में ही सो जाएंगे। मिस्टर अय्यर का बेटा वहां तब तक बैठा रहा जब तक मिस्टर अय्यर को नींद नहीं आ गई। जैसे ही उन्हें नींद आई वो अपने कमरे में चला गया और थोड़ी ही देर में उसने एक आवाज सुनी, जिसे सुनकर वो नीचे गया और वहां का नजारा देख उसका बदन ठंडा हो गया था।